क्या आपने कभी सोचा है बंदे की जब चीख निकलता है तो उसकी बॉडी कैसे काम करती है? जब बंदे को चीख आता है और उसके ब्रेन को सिग्नल जैसे मिलते हैं, उसकी लोअर बॉडी इस तरह रोककर पोटेंशियल गेन करती है और फिर जोर से सांस निकालकर बंदे का दिल और दिमाग हल्का हो जाता है। दोस्तों, ये तो हम सुनते आ रहे हैं साइंसदानों से कि ये दुनिया लाखों करोड़ों सालों में बनी है और उनका ये भी कहना है कि पहाड़ भी बनने में लाखों साल लगे हैं और इस तरह पहाड़ वजूद में आए हैं जो आप वीडियो में देख सकते हैं। दोस्तों, इसकी बारीकियां तो मैं इस वीडियो में नहीं समझा सकता, पर अगर आप चाहते हैं कि मैं इस पर एक डिटेल वीडियो बनाऊं तो कमेंट सेक्शन में यस लिख देना और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।